पंतप्रधानांनी परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रमातून विद्यार्थ्यांना दिलेला गुरुमंत्र अत्यंत उपयुक्त असल्याच्या प्रतिक्रिया राज्यातल्या विद्यार्थ्यांनी दिल्या आहेत माय नेम इज तन्विंद्र उपिंजारी आय एम स्टडी इन क्लास टेन ते नरेंद्र ने कहा की हमें स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए हमें पढ़ाई भी और हमारा टाइम मैनेज भी करना चाहिए तो जैसे कि उन्होंने कहा कि हमें अपने राइटिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए हमें पढ़ना चाहिए तो उनसे मुझे यही समझ में आया कि मैंने अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत पहले से करनी चाहिए मेरा नाम हर्षिला विजय बच्चाव है मैं पी एम से केंद्रीय विद्यालय धोले की छात्रा हूँ मैं कक्षा बारहवीं में पढ़ती हूँ आज परीक्षा पे चर्चा पे पीएम मोदी ने हमें काफ़ी ज़्यादा सूचनाएँ प्रदान की जिससे परीक्षा में होने वाले स्ट्रेस से हमें बहुत ज्यादा मतलब छुटकारा नहीं बोल सकते लेकिन उस स्ट्रेस को कैसे झेलना है हमें उसके बारे में पता चला है उन्होंने हमें बहुत अच्छे से गाइडेंस दी है मी ओम विनोद पाटिल कक्षा दावी विद्यार्थी पीएम मोदी द्वारा आमाला मोबाइल बदल खूब चांगल संग जस का मोबाइल न घेने मोबाइल घेने मोबाईल अशा मध्ये घेणे जसं आपल्याला अभ्यासला आप गरज आहे जसं आपल्याला काही भेटलेले प्रोजेक्ट वगैरे तर आपण ते इन्फॉर्मेशन काढण्यासाठी युज करू शकतो पण काही टाइमला आपल्याला जेव्हा मोबाईलची गरज नाही राहत तेव्हा आपण मोबाईल घेतो यूज करतो ते आपल्या अभ्यासासाठी थोडं हार्मफुल राहू शकतं म्हणून आपल्याला जे जेव्हा मोबाईलची गरज नाही आहे तेव्हा आपण त्या ते मोबाईलचा विरोध करायचा पण जेव्हा आपल्याला गरज आहे कोणाच्या तरी मार्गदर्शात राहून तो मोबाईल युज करायचा छात्र मेरा नाम श्रेया सुचल है मैं परीक्षा पे चर्चा के बारे में ये कहना चाहूँगी कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने हमें बहुत अच्छे अच्छे गाइडलाइंस दिए हैं जो हमें काफ़ी मदद कर सकते हैं उन्होंने दो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में बात की है जैसे डाइट और एक्सरसाइज उन्होंने ये राय दी है कि हम जो क्वांटिटी खाना खाते हैं वो मैटर नहीं करना चाहिए हालांकि काफ़ी लोगों की यही राय होती है कि ज़्यादा क्वांटिटी खा लिया तो अच्छा रहता है पर उन्होंने ये सुझाव दिया है कि क्वालिटी ऑफ खाना हमारा मैटर करता है तो उन्होंने बैलेंस डाइट बैलेंस डाइट हमारे आहार में इंक्लूड करने की राय दी है और फिजिकल एक्टिविटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए ये हमारे प्रधानमंत्री जी ने सब सभी छात्रों को सुझाव दिया है और ये भी कहा है कि कैसे कोई भी कार्य पूरे प्रेजेंस ऑफ माइंड से करना चाहिए पढ़ते वक्त सिर्फ पढ़ना चाहिए और सोते वक्त सिर्फ सोना चाहिए